जी बहुत बहुत धन्यवाद, और आप सबका भी बहुत बहुत धन्यवाद, इतनी बड़ी संख्या में आप लोग आए हैं, और आप लोग इसके लिए अपने लिए ताली बजा सकते हैं। जी बहुत बहुत, चूंकि मैं देख रहा हूँ इतने दर्शकों में इतनी भीड़ है, तो मुझे लगता है कि प्रश्न भी काफ़ी आज आने वाले हैं, और सब उत्सुक लोग हैं, उत्साही लोग हैं, तो मैं कम से कम शब्दों में आज अपनी बात रखूंगा, और मैं चाहूंगा कि हमारे वक्ताओं को अधिक से अधिक समय मिले, आप इनसे प्रश्न पूछ सके और इनके बारे में जान सके। तो मैं नागाभंडा जी का परिचय करने से पहले मैं चाहूंगा कि यहाँ के लाइट्स बंद कर दिए जाए और इनकी जो एक शोरील है उस शोरील को दिखाया जाए, ताकि आप लोग खुद परिचित हो जाए कि श्री टी एस नागाभंडा जी के क्या उपलब्धियाँ हैं, और उसके बाद हम सत्र को आगे बढ़ाएंगे, फिर हम सुभाष साहू जी का परिचय कराएंगे। जी थैंक यू। टी एस नागाभंडा, फिल्म डायरेक्टर, एक्टर, प्रोड्यूसर। टी एस नागाभंडा इज अ फिल्म डायरेक्टर, एक्टर एंड प्रोड्यूसर एक्टिव इन द कन्नड़ा फिल्म इंडस्ट्री कर्नाटका। He has successfully straddled both mainstream as well as parallel cinema and is popularly recognized as a pioneer of Brit cinema in Kannada. He has achieved remarkable success in the television and theater movement as well. T.S. Nagabharana started his film journey in the year 1978 at the age of 25, when his debut film Grahana received the National Award for the Best Film in National Integration. Subsequently, two more of his films, Santa Shishunala Sharif in the year 1989 and Kallaradi Huvage in the year 2006, also won the Best Film for National Integration, making him the only Indian director to have won it three times. In a career spanning four decades, Nagabharana has directed 36 films and received 10 national awards, 17 state awards, 6 Filmfare awards, apart from international and other awards. 8 of his films have secured entry into Indian Panorama section at various international film festivals. He has also directed 4 children films, out of which 3 of them, Chinnare Mutta in the year 1993, Navi Deve Echarike in the year 1995, and Kamsare Kaisare in the year 2011, have won the Best Children's Film Award. His films have been featured in various international film festivals. He is also hailed as a pioneer in documentaries in Karnataka, with a large number of documentaries and docudramas to his credit. He has been a board member of CIFEJ, the International Center of Films for Children and Youth. He has directed several sound and light projects for Tourism Department of India and Karnataka. His mainstream films like Janamada Jodi, Janamadata, Chikudita Karasu have created box office records. Akasmika is considered a classic and gave us the timeless hit song by Dr. Rajkumar, Huttidare Kannada Nadalli Huttabeku. His film Allama, on the same point of the 12th century, was the official entry for India, both for Panorama and the UNESCO Gandhi Medal. He has also directed television serials in Hindi and English for Doordarshan National Network. As an actor, Nagabharana has several feathers in his cap, starting from Adi Shankaracharya in the year 1983 to the most recent KGF Chapter 1 in the year 2019, Nagabharana has essayed several memorable performances. The portrayal of women characters in his films are strong and have never failed to make a point that they have the power to change the situation. The subject of his films themselves are varied, and he has proved his capabilities to handle all genres, be it rustic village issue, politics, comedy, suspense thriller, or serious social issues. His film Chikurita Karasu has been an inspiration for the Shah Rukh Khan starrer Hindi film Swadesh. In Allama and Santa Shishunala Sharif, he brought to current context the teachings of ancient sages.
the extremely successful way in which he uses Kannada folk music in many of his movies. For instance, the Nilagala tribe songs in Janamada Jodi has been widely acclaimed. His small budget films ran to packed houses for 100 days, registering box office success too. Even under great pressure, he withstood the trend, and today he is hailed for his originality. हर फिल्म मेकर का, मैं भी फिल्म मेकर हूँ, हम सबका सपना होता है जीवन में एक नेशनल अवार्ड मिल जाए तो मजा आ जाएगा। 10 नेशनल अवार्ड, टीएस नागावंडा जी इज वन ऑफ द लेजेंडरी फिल्म मेकर्स वी हैव टुडे हियर। सर सुभाष जी, मैं आपके परिचय पे आता हूँ, उससे पहले मैं नागावंडा जी से पूछता हूँ, सर आपको कैसा लग रहा है यहाँ पर आके? ये हमारे बहुत सारे इसमें एस्पायरिंग फिल्म मेकर्स हैं, फिल्म मेकर्स हैं और जो सिनेमा जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं। स्पीचलेस, इतना आई नेवर थॉट आई एम गोइंग टू हैव एन houseful show for me today in Bhopal. It is a houseful show. Thank you, and I must thank Chitra Bharati for that. Aabhar manan karta hu Chitra Bharati ko. Any festival will see the younger minds and the bright face of them, and they are the real stars who are going to enlighten our Indian screen tomorrow. And congratulations. हमारे आज दूसरे जो हमारे अतिथि हैं, जिनको हम सुनेंगे, जिनसे हम प्रश्न उत्तर भी करेंगे, श्री सुभाष साहू जी। सुभाष साहू जी मूलतः उड़ीसा से हैं और FTI में इन्होंने साउंड डिजाइनिंग में FTI में जो है पोस्ट ग्रेजुएट किया है। पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा जो होता है, आप लोगों ने सुना होगा, पुणे में फिल्म इंस्टीट्यूट है जो सिनेमा का सबसे बड़ा इंस्टीट्यूट है, जहाँ पे आप सिनेमा के विषय में पढ़ते हैं, सीखते हैं। तो सुभाष जी वहाँ से पास आउट है और 130 से ज़्यादा फिल्में सुभाष जी ने जो है जिसका साउंड डिज़ाइन किया है, और वो फिल्में क्या क्या है अगर मैं कुछ इसमें से पढ़ूँ, वो फिल्में हैं ओमकारा, कमीने, घोसला का घोसला, NH-10, निर्जा, तुम्हारी सल्लू, वंस अपॉन ए टाइम इन मुंबई, है ना, बोधिया सिंह, ऐसे तमाम, मतलब आप यू नेम इट। और अभी भी आपके मध्य प्रदेश में शूटिंग हो रही है ओ माय गॉड 2, अक्षय कुमार जी शाम को आने वाले हैं, उस फिल्म का साउंड डिजाइनर सुभाष जी है। और राम सेतु के भी, जो अक्षय जी की एक और फिल्म है राम सेतु, उसके भी सुभाष जी ने, सुभाष जी को ओमकारा के लिए नेशनल अवार्ड मिला, कमीने के लिए नेशनल अवार्ड मिला है, ओमकारा के लिए फिल्म फेयर मिला है, और 4 उड़ीसा का स्टेट अवार्ड है, गुजराती फिल्में भी इन्होंने की है, गुजरात से 2 स्टेट अवार्ड है, और ना जाने कितने अनगिनत अवार्ड हैं। और जो बोलते हैं ना क्रिएटिव लोग केवल एक काम नहीं करते, वो तरह तरह के काम करते हैं, ये इनकी स्पेशलाइजेशन जो है वो साउंड पर है, लेकिन सुभाष जी एक से एक अवार्ड विनिंग डॉक्यूमेंट्रीज बनाई है उन्होंने, शॉर्ट फिल्म बनाए हैं, उसके भी कुछ झलक ट्रेलर्स आप लोगों को आज फिल्म तो नहीं दिखा पाएंगे, ट्रेलर जरूर दिखाएंगे आगे बातचीत में। तो सर नागावंडा सर,
सबसे पहला सवाल आपसे, ये जो आप सिनेमा को कैसे किस तरह से देखते हैं, क्योंकि देखिए आज का जो हमारा सत्र है विशेषकर, क्योंकि हम लोग आमतौर पे क्या सोचते हैं कि सिनेमा मतलब जो है बॉलीवुड, हालांकि मैं आप लोग को आज बता रहा हूं प्लीज बॉलीवुड शब्द का प्रयोग आप लोग ना करें, क्योंकि वो गाली है, आप लोगों को शायद पता नहीं होगा, मत कीजिए, भारतीय सिनेमा है। ये सुभाष घई जी की एक बीबीसी ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाने आए थे भारत में बीबीसी वाले, और उन्होंने देखा और उन्होंने कहा उनकी जो एक मानसिकता है हर चीज को अपनी दृष्टि से देखने की, जो कॉलोनियल माइंडसेट है, जो उसके तहत उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला हमारा हॉलीवुड है तो ये बॉलीवुड है, और ये 90 के दशक से जो है ये हमारे मीडिया ने भी उसको उठाया, मीडिया के जितने बंधु है मैं हाथ जोड़ के उनसे प्रार्थना करूंगा कि आप लोग इस प्रैक्टिस को लाए, ये बॉलीवुड नहीं है, हिंदी सिनेमा है, भारतीय सिनेमा है, कृपया इस शब्द का प्रयोग करें। उन्होंने किया, हालांकि सुभाष घई जी ने बाद में उनको पत्र भी लिखा बीबीसी को, और उसके बाद बीबीसी ने क्षमा मांगा, लेकिन तब तक डैमेज वॉज डन। तो आज जो है यहाँ पे हम लोग जो हिंदी सिनेमा है, मुंबई की जगत के बाहर के भी सिनेमा है, जैसे नागाभरणा जी है, सुभाष राव जी मूलतः उड़ीसा से हैं, उनके दृष्टि से भी हम सिनेमा को देखने का समझ प्रयास करेंगे। तो सर आप कैसे देखते हैं सिनेमा को, एक आप कन्नड़ फिल्म के तो आप मतलब लेजेंड है, भारतीय सिनेमा के भी लेजेंड है, क्योंकि कर्नाटक भारत में है, कन्नड़ भाषा भारतीय भाषा है, लेकिन आप कैसे देखते हैं इसको? First of all, I must tell you that cinema, how do you define cinema? Today, earlier when Palkeji was doing it, the definition was different. But today's cinema, the definition is totally different. And I feel that my motto is always, my slogan is this, cinema in education, education in cinema. Am I right? Today's younger world, poor it may be, they are just dipped into that media, the visual media, drushya madhyam. So we have to think cinema as not just cinema, an entertainer or an educator, or not like that. It is part and parcel of our life today. Whether you believe it or not, it has hamara ghar ghus gaya hai and it has hamara dimag mein bas gaya hai. So we have to think in a different way. We always now work with visual languages because it is a universal language. So cinema has got a language of its own. Now we are the students of cinema language. And it is an universal language. How do you visualize it now? In a different way. And that too, after the digital era, which started from last 10 years, I think we must view cinema in a different perspective. I hope we will understand that. I think next few hours we will discuss on that kind of approach, what exactly cinema's definition is. That is what I want to. जी सर, एक आपको बताऊं, जैसे आप लोगों ने केजीएफ देखी है ना, केजीएफ मूलतः कन्नड़ फिल्म है, लेकिन आप सबने देखी है, और केजीएफ के जो हीरो है यश, वो सर के स्टूडेंट है, सर का एक थिएटर ग्रुप है, उसमें से वो यश जो है वहां से सीखा है, उन्होंने अभिनय सीखा है, और सर को उन्होंने निवेदन किया था सर से कि आप इसमें सर एक कुछ तो रोल कीजिए, तो केजीएफ में देखिएगा आप लोग दोबारा देखेंगे आज, तो आपको समझ जाएंगे कि सर ने उसमें कौन सा रोल किया है, ठीक है। तो सुभाष जी मैं आपसे कुछ पूछना चाहूँगा, सॉरी विथ योर परमिशन, जस्ट सर जो बोले उसी के आगे मैं बोल रहा हूँ, जो सिनेमा कितना कंट्रीब्यूशन करता है, ज़्यादा समय नहीं लूँगा, आपको सबको मालूम है, आपके सामने आज दुनिया में जो टहलका मचाया है कश्मीर फाइल, ये सिनेमा कैसे सबको एकजुट करता है, कैसे जोड़ता है, कैसे इन्फ्लुएंस डालता है, दिस इज द बेसिकली, जैसे बोले कि बॉलीवुड जो है हम उसी को सीमित नहीं रखते हैं, तो हमारा हिंदी राष्ट्रभाषा है, हिंदी के जरिए में हम उसको करते हैं, वो हिंदी भाषा की फिल्म होती है, राष्ट्रीय फिल्म हो सकता है, लेकिन बॉलीवुड फिल्म नहीं है। बॉलीवुड ओनली सीमिटेड टू, जैसे कि हम बोलते हैं कि
कन्नड़ फिल्म, तमिल फिल्म, इस यू कैन से इट इज़ फ्रॉम बॉम्बे, बॉम्बे का फिल्म है. सो मुझे लग रहा है कि जो इन्फ्लुएंस सिनेमा डालता है, मे बी वी हैव आर्ट एंड कल्चर एंड क्राफ्ट, सब कुछ है, वी हैव डिफरेंट फॉर्मेट, आप लिटरेचर ले लीजिए, थिएटर ले लीजिए, बट विजुअल में क्या होता है ना, आप विजुअल में जो आप दिखाना चाहते हैं उसको जो एक्ट करते हैं उनका आँख में आप सब कुछ देखते हैं, यू कैन फरकते हैं, जो कि दूसरा चीज़ें वो चीज़ें करता नहीं है, जिसके लिए मुझे लग रहा है कि सिनेमा इज ए मच मोर आर्ट, जो वो एक ग्रुप है आर्ट एंड कल्चर का, ये सबसे स्ट्रांग मीडियम है. आज जिसका आप देख रहे हैं कि आज कश्मीर फाइल कहाँ से क्या एकजुट कर दिया है, आज देखिए एक छोटी फिल्म 200 करोड़, आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट कितना पैसा कमाया है, मैं बोल रहा हूँ कि 200 करोड़ से पता लगा सकते हैं कि कितना एकजुट किया है लोगों को. एटलीस्ट आप खुद को अंदर से अंदर आप परखें कि जाके आपके दिमाग में 2 मिनट के लिए तो कुछ तो आया होगा कुछ चीज़ें, तो इन्फ्लुएंस में भी इसके ऊपर आप बाद में जाके आप साइलेंट में कभी ना कभी आप सोचते होंगे 2 मिनट 5 मिनट कि क्यों ऐसा हुआ. सो दिस इज द इन्फ्लुएंस इन सिनेमा इन नॉर्मल लाइफ और नॉर्मल सोसाइटी. थैंक यू सर. नागाभरणा जी, ये प्रश्न आप दोनों से ही है मेरा. नागाभरणा जी, सर पहले आप बताएं कि जैसे मैं जानता हूं कि शायद आपका परिवार, अगर मैं गलत नहीं हूं तो किसान परिवार है, एग्रीकल्चर से, किसान से जो मतलब जो है कि जो सबसे पहला और पुण्य का काम है मैं मानता हूं, उस परिवार से आप आते हैं, किसानी किसान परिवार से, लेकिन आप सिनेमा में आपकी कैसे जर्नी शुरू हुई और कैसे आपका रुचि सिनेमा की तरफ आया और आप फिल्म मेकर बने, उस पर अगर कुछ बता सके तो. मैं आप सब ये पूछना चाहता हूं कि हम सब गांव से आया है, बहुत से लोग गांव से आया है ना. मैं तो एक रिमोट विलेज कॉल्ड तलकाड़ू करके है मैसूर डिस्ट्रिक्ट में, वहाँ से पैदा हुआ. एंड माय फादर्स वर एग्रीकल्चरिस्ट एंड आई वाज डूइंग खेती इन द बिगिनिंग एंड आई स्टडीड माय प्राइमरी एंड मिडिल स्कूल देयर इन दैट विलेज. बट आई यूज्ड टू एंजॉय द फोक आर्ट बिकॉज आफ्टर 6 o'clock दे यूज्ड टू सिट एंड डांस बायलाटास, यक्षगानास एंड गमकास. And they used to render Ramayana Mahabharata in such a way that it was a ritual for them. It was not a entertainment, it was a ritual. That influenced me in the beginning. And I used to stay, it was called Rajasthan of Karnataka. Very big sand dunes are there in that village, a small village, but lot of sand dunes in that. And I used to stay on that sand dune and watch the clouds and see that the movement of clouds as Ramayana's this scene where Ravana is taking Sita in a so those kind of visuals I used to enjoy in those clouds. That was my beginning period. But when once I reached Bengaluru, I came in contact with Baba Karanth, B.V. Karanth, the man who built Madhya Pradesh Rangamandal. I am his disciple. From that day onwards, I started in theater, and theater helped me to view things in a different perspective. And later on, I joined cinema, and I was in Pune Institute for an appreciation course, not a regular course. I was in NSD for an appreciation course because we were searching for learning. And today, you are all lucky. You have got a platform, and you can learn very fast. And you can reach on your button. All the Google will tell you where to learn, what to learn. But on that day, there was nothing like that. I was searching for learning, searching for theater, searching for films. And today, I became a film personality. I must just tell an example, one small example to you, which happens to me almost a week. Almost every week, there will be some person who brings a young kid to me. And he says, sir, look at him. He is SSLC fail. He doesn't know what to do. He doesn't, whatever I say, he doesn't do. He himself doesn't know what to do. Please join to your team. Is it okay? He himself says he is SSLC fail. He doesn't know what to do. And he can't do himself. But you join to theater or cinema. Is it okay? No. No.
unless there is a parishrama behind that, any skill, you have to have a training, you have to have a learning methodology, you have to be a part and parcel of that learning. It's like a singer wants to have a continuous riyaz so that he can become perfect. Then only he will become perfect. And that's what I am doing. Even today, I am a student of cinema, the visual media. ये मास्टर्स की सबसे पहली पहचान क्या होती है पता है? वो हमेशा अपने आप को स्टूडेंट बोलते हैं, वो हमेशा स्टूडेंट रहते हैं. ये मास्टर की सबसे पहली पहचान होती है. और सर की बातों से मुझे एक बात और समझ में आया कि ठीक है, अगर आप फिल्म मेकर ना सही, कलाकार तो बन सकते हैं, और कलाकार हम सबके अंदर कला की भावना तो है, और वो तब हो सकता है जब हम अपने संस्कृति से जुड़े हुए हों. ये बहुत महत्वपूर्ण है सर के में, है ना सर? अगर आपके परिवार में जो यक्षगान और जो आपने कहा ये जो परंपरा रही है, ये जो अपनी संस्कृति है, इसको जो है हमारी जो युवा पीढ़ी है इसको ना खोए. अगर आप नहीं खोएंगे तो आपके अंदर कला जीवित रहेगी, और कला जो है ये हर प्रकार के सब प्रकार का जो हिंसा है विश्व में, अगर कहीं भी देखेंगे जहां आतंकवाद है और इस तरह की चीजें देखेंगे, वहां पे आप देखेंगे कला की कमी है, वहीं इसीलिए वहां पे हिंसा है. तो कला को आप जीवित रखिए हमेशा. सर मुझे लग रहा है कि ऑडिटोरियम में बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं. मेरा जो कहना है, यहाँ बहुत सारे फिल्म मेकर हैं, सीनियर हैं, इस मोर टू स्टूडेंट्स, क्योंकि मैं जो मेरा बैक स्टोरी सुनता हूँ, अभी तक का जर्नी हो, मैं भी शेयर करूँगा तो कुछ बच्चों को लगेगा कि हाँ, दे आर ऑल्सो पार्ट ऑफ द सिस्टम, दे आर नॉट इन टू. सो मैं एक छोटी सी गाँव से आया हूँ, भुवनेश्वर से 100 किलोमीटर दूर, जो कि भुवनेश्वर वो गाँव से पहुँचने के लिए 100 किलोमीटर. बचपन में मैं अगर सुबह 6 बजे निकलता था, रात को 8 बजे पहुँचता था, 14 आवर्स, जो कि मुझे अभी 2 घंटे में पहुँचता हूँ. दैट इज द डिफरेंस, कितना अभी टाइम चेंज किया है. बचपन में क्या है कि माध्यम नहीं होता था कुछ एक्टिविटीज करने के लिए. आप गांव में पढ़ाई के बाद, हमारा एक बिग फैमिली है, वी आर 9 ब्रदर्स सिस्टर्स, सो 9 जन को एक ही फादर हु इज ए अर्निंग मेंबर. जब बच्चा पैदा होता है, पुराना टाइम की बात कर रहा हूँ, बड़े जो होते हैं उनका शादी हो जाता है. सो इमेजिन कीजिए द बर्डन ऑफ द फैमिली, द फादर. तो उसमें क्या होता था, वी डोंट हैव द एनी कल्चरल एक्टिविटीज इन द विलेज. मे बी एक होता था जो विलेज फोक होता है, ये सब चीज़ें होता है. मेरे गांव में हम लोग एनुअली ड्रामा करते हैं. हर गांव का एक होता है कि 2 दिन का ड्रामा हर विलेज का होता है, जिसमें मेरे 2-3 भाई जो कि ड्रामा में एक्टिंग करते थे. तब अपना हीरोइन के लिए भी मेल मेंबर को करना पड़ता था. सो उसमें हम लोग क्या करते थे, बच्चे जब पैदा होने के बाद हम लोग जब ड्रामा होता था, पीछे से जाके शोर हुआ था, फेंक के स्टेज से निकलना. सो आई वॉज अट्रैक्टेड टूअर्ड द थिएटर्स टू बी एन एक्टर. तो जैसे हम लोग कैसे करते थे ना, सपोज 300 रुपया मिलेगा, जैसे हमारा धान का अमल होता है खेती में, आप देखेंगे धान के टाइम में चूहा क्या करता है, काट के उसका होल बनाता है, अंदर डाल देता है. जब अमल हो जाता है, हम लोग जाके चूहा का घास से निकालते हैं धान, उसको एक्सट्रैक्ट करते हैं. जो पैसा 5-7 रुपया 10 रुपया मिलता था, उसमें हम लोग थिएटर के लिए कोशिश करते हैं. ईच इंडिविजुअल फ्रॉम द विलेज कंट्रीब्यूट सो दैट दे कैन मेक ए फिल्म, सॉरी थिएटर. तो ऐसे करके शुरू हुआ. कहीं ना कहीं मेरा इंस्पिरेशन था मैं एक्टर बनने के लिए. उसके बाद जब भुवनेश्वर में मैंने पढ़ाई किया, कॉलेज किया, फिर मैंने इंजीनियरिंग किया, उस टाइम में कहीं ना कहीं मैंने जो पुराना 4-5 साल पुराना फिल्म फेयर कहीं पढ़ा होगा, मैं देखा होगा, वो देखते देखते लगता था कि शत्रुघ्न सिन्हा, मिथुन चक्रवर्ती, ये सभी पढ़े हैं एक फिल्म इंस्टीट्यूट से, एक्टर हैं. मुझे कहीं लगा कि फिल्म इंस्टीट्यूट करके जगह है, लेकिन मुझे मालूम नहीं था कि हाउ टू अप्लाई फॉर दैट. हमें कुछ कनेक्शन नहीं था, क्योंकि घर में ना टीवी है ना पेपर है, क्योंकि पैसा नहीं है पेपर पढ़ने के लिए. यूज टू गो समवेयर टू रीड इन ए वीक. तो उस टाइम में कहीं ना कहीं मैं एक्टर बनने के लिए कोशिश किया. आपको मालूम नहीं है, माड्रास में मैं जब ये कर रहा था, काफ़ी टाइम जूनियर आर्टिस्ट भी बना, क्योंकि एक्टर का करीब आने के लिए. अभी भी फोटो है मेरा बच्चन साहब के साथ, ये साथ ऐसे टाइप का शुरू हुआ. बट एक दिन मुझे FTI के बारे में पता चला थ्रू सम फ्रेंड, तो मैंने अप्लाई किया. मेरा बैकग्राउंड था इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग. तब FTI में 78 के बाद एक्टिंग कुछ नहीं था, फिर 2004 में शुरू हुआ. मेरे टाइम में ओनली 4 कोर्स थे, एक्टिंग नहीं थे. मुझे लगा FTI ऐसा एक जगह है जहाँ अगर चाहेंगे फिल्म सिनेमा आप पढ़ सकते हैं, लेकिन लिमिटेड सीट, 8 सीट में 6 जनरल है, 2 SC ST है,
छः में नेशनल लेवल में आपको कम्पीट करना पड़ेगा, बिकॉज होल जो भी पैसा है सेंट्रल गवर्नमेंट बेयर करता है, इस सबसे चीपेस्ट फिल्म स्कूल है। तो मैंने अप्लाई किया इसीलिए साउंड में, क्योंकि साउंड इज द ओनली कोर्स जहाँ और ज़्यादा एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की जरूरत पड़ता है। बीएससी इन फिजिक्स और इलेक्ट्रॉनिक्स आपको जरूरत पड़ता है। मैं इलेक्ट्रॉनिक्स डिग्री इंजीनियर था, मुझे लगा कि इजीली आई कैन गेट थ्रू टू एफटीआई, रिटर्न तो मार लूंगा। तो मैंने रिटर्न दिया फर्स्ट टाइम, वायवर्स में जब गया जैसे 7 days कोर्स, आई डिसक्वालीफाई इन द वायवर्स एंड इट वॉज ए होपलेस नाइट एंड डे। आई लॉस्ट ऑलमोस्ट द होप फॉर दैट नाइट। आई डिडंट डिसाइड मैं क्या करूँ, शुड आई, बिकॉज आई वॉज डूइंग सम जॉब, इंजीनियरिंग के बाद जॉब करता था। मैंने फिर एफटीआई आया, जाने के बाद वो रात मेरे लिए इट वॉज ए ड्रीमी नाइट। आई कुडंट डिसाइड कि क्या करूँ। फिर नेक्स्ट डे डिसाइडेड आई वेंट क्विट द जॉब, प्रिपेयर फॉर 1 year वॉट एवर इट इज, देन नेक्स्ट ईयर सेकेंड चांस में मुझे मिला। तो उसके बाद जब मैं पढ़ाई कर रहा था, आई वॉज ऑलवेज ए सेकेंड ग्रेडर स्टूडेंट, आई वॉज नेवर द फर्स्ट। बिकॉज जब तक जो भी है फैमिली बर्डन है, आपको बहुत सारी घर का काम करना पड़ता है, एजुकेशन के लिए टाइम नहीं होता है। बट इन माई लाइफ एक चीज़ तो मैंने डिसाइड किया कि जिंदगी में आप फर्स्ट हरदम नहीं हो सकते हैं, बट टू कंपेंसेट दैट आप क्या करना चाहिए। मैं जिंदगी में कभी भी आप अगर देखेंगे, मैं 4.5 घंटे से ज़्यादा सोया नहीं हूँ इन माई लाइफ टाइम, बिकॉज आई थॉट इफ समबडी कैन 2 घंटे में, अगर वो इतना दिमाग में शातिर है कि इतना साफ है, बट उसको मुझे 8 घंटा लगे, सो आई शुड गिव अनदर एफर्ट ऑफ 6 hours टू कम्पीट विथ दिस। सो मैंने कहीं ना कहीं वो किया। तो इंजीनियरिंग एंड एफटीए में जो पढ़ाई किया, बिकॉज ऑफ द लैंग्वेज माई हिंदी वॉज बैड, अभी भी खराब है, बट अभी कॉन्फिडेंटली बोल पाता हूँ हिंदी इंग्लिश। बट मेरे बैचमेट भी मुझे रैगिंग करते थे 3 years, क्योंकि हम लोग गांव से आए हैं, ये सब शहर के बंदे हैं, दिल्ली बॉम्बे, एंड हर दिन कोई भी चीज़ें क्वेश्चन पूछने से पहले उनका हाथ ऊपर जाता था, एंड हर दम यू फील लेफ्ट आउट, क्या करें, कैन आई सक्सीड। वो करके 3 साल के बाद हर कोई स्टूडेंट सोच रहा था शायद मैं नहीं हूँ कुछ, मैं कुछ कर नहीं पाऊँगा। बट लकीली जब मैंने पास किया, मैंने काफ़ी एक्टिंग किया, जो एक्टिंग मेरा था, मैं 3 साल में एक्टिंग किया प्रोफेशनली। बट उस टाइम में ग्लोबलाइजेशन नहीं हुआ था, टीवी नहीं आई, तो इसीलिए कास्टिंग कुछ नहीं हो रहा था। और मुझे तब डिसाइड, मैंने ये सोच लिया था कि अगर मैं एक्टिंग में जाऊंगा भूखा मर जाऊंगा। आई हैव डन ए कोर्स इन साउंड, देन आई शुड स्टिक टू साउंड। अगर साउंड में जाऊंगा, देन मैं जिंदगी में कुछ ना कुछ अगर चाहे तो मैं कर सकता हूँ, बिकॉज आई ऑलरेडी क्वालिफाइड। क्योंकि एफटीआई में जो 3 साल का कोर्स होता है ग्रेजुएशन के बाद होता है, फर्स्ट ईयर वी यूज टू ट्रेन फॉर डायरेक्शन, एवरीथिंग वी यूज टू डू। आई एम ए कैमरामैन फॉर 1 year, आई एम ए डायरेक्टर फॉर 1 year। इसीलिए आप देखेंगे मोस्ट ऑफ दी पीपल फ्रॉम एफटीआई लाइक वंशाली, ही इज ए एडिटर, सुभाष गाय, ही इज ए डायरेक्टर एंड एक्टिंग पास आउट, ऑल ऑफ देम बीइंग ए नॉन डायरेक्टर, बट वो लोग डायरेक्टर बड़े बने, ईरानी ही इज ए एडिटर। तो इसीलिए जो फर्स्ट ईयर का हमें ट्रेनिंग दिया जाता है, हम फिल्म बनाते हैं, यू ट्रेन यू एज ए फिल्म मेकर। तो मैंने उसके बाद आके शुरू किया, आई केम बॉम्बे विथ 0 money एंड 0 से शुरू करके। बट जिंदगी में एक चीज मैंने किया, कभी खुद के साथ गद्दारी नहीं किया, आई वॉज ऑलवेज ऑनेस्ट विथ मी, मैं हरदम ट्रूथफुल रहा हूँ। जिंदगी में कुछ भी करना है, अगर आपको करना है, आपको आपका पहचान जानना है, आप दुनिया को किसी को भी उल्लू बना सकते हैं, बट द डे आपका ऑनेस्टी, आपका ट्रूथफुलनेस, आप खुद ही आपके साथ आप अगर ऐसे करते हैं, देन डेफिनेटली you are not going to succeed in life. You should know your demerit, you should know your merit, and उसी के जरूरी नहीं है। मुझे लग रहा है कि ये जो दुनिया है इसको बहुत lightly लीजिए, कोई जरूरी नहीं है। You should always focus, ये करूँ वो करूँ, life को जिएगा कैसे? आप ये कीजिए, but truthful to your life, whatever we have to do, and also आपका merit देखिए, अगर यहाँ कर नहीं पा रहे हैं तो क्या कर सकते हैं। जैसे मैंने बोला आपको, मैं जिंदगी में 6 घंटा हरदम एक्स्ट्रा दिया हूँ मेरे लाइफ को, कैसे, एंड अभी भी वही कर रहा हूँ, अभी भी हरदम मैं कभी, इफ आई एम टेकिंग ए फिल्म, अगर इट इज ए 100 crore फिल्म एंड इट इज ए 30 lakhs फिल्म, इफ आई एम टेकिंग द फिल्म, आई डू द फिल्म विद द सेम ऑनेस्टी। आई डोंट सी दैट इफ आई एम टेकिंग द मनी
or I don't take the money. If I take the money, I also do the same kind of honesty. If I don't take the money, I do the same as the honesty. Because people, why approach you? You approach you because you are a good technician, you are a good sound designer, light man. आप ये जो आप इन्वेस्टमेंट ऑफ 25 to 30 years ये अगर एक बार आप मार दिए, आप आपकी अंदर जो कला है जैसे आदित्य आकाश जी बोले उसको मार दिए, जिंदगी में ये चीजों को कभी मारना नहीं, जो व्हाट एवर यू डू इन लाइफ। बहुत बढ़िया सर, बहुत बढ़िया। जिस ईमानदारी, जिस निष्ठा की बात कर रहे हैं वो, और जो सुभाष जी कह रहे हैं वो निष्ठा, और उस जिस निष्ठा से जब कोई व्यक्ति काम करता है उसका उसका परिणाम क्या आता है, वो उसकी एक छोटी सी झलक हम अभी देखेंगे। आप लोगों ने फिल्म देखते हैं, अभिनेता को तो देखते हैं, अभिनेत्री को देखते हैं, लेकिन उसके पीछे एक पूरी टीम काम करती है और आप में उनमें से स्टार्स होते हैं, वो टेक्नीशियंस, स्टार टेक्नीशियंस होते हैं हमारे, जो साउंड के ऐसे ही एक जो है जिनको हम पितामह कह सकते हैं, उनके ऊपर सुभाष जी ने एक डॉक्यूमेंट्री बनाई, उसकी एक ट्रेलर हम देखेंगे। अगर वो प्ले कीजिए जरा, मंगेश देसाई जी के ऊपर जो डॉक्यूमेंट्री उन्होंने बनाई उसका ट्रेलर देखते हैं हम लोग, तो आप लोगों को क्लियर हो जाएगा कि साउंड डिजाइनर करता क्या। वेरी स्टबर्न मैन। अरे बड़े बड़े डायरेक्टर्स को बता, दिख लो बाहर। ये लता मंगेशकर ऑफ साउंड जीनियस विद अ लॉट ऑफ ईगो। ही वाज सो फार अहेड ऑफ एनीबॉडी एल्स आई वर्क्ड विद। उनके साथ बैठने में मैं बहुत खुशी किया। इतने 700 फिल्मों की मिक्सिंग की है, इसे रिकॉर्ड। एंड देयर वर सो मेनी ट्रॉफीज दैट होम वाज टू स्मॉल फॉर इट। उनको साहस था सच बात कहने का। जब आप देखते थे उनको काम करते हुए तो आपको उनकी शक्ल से अंदाजा होता था कि कितना इन्वॉल्व है अपने काम में। जस्ट दैट साउंड एट दैट डेसिबल लेवल in that place with that texture, that's it. That was his search for perfection. Well, the finest thing to Gulshan Rai is that yes, this picture won't work. I was very upset. Mr. Mangesh Rai said, yes, you start the narration straight, you have to do some reshooting, maybe 1 or 2 days. But this film, whatever anybody says, can't go wrong. Traveling across the screen, landed on the right hand side and went ting ting ting, and everybody said wow. Rolling? Yes sir. Okay, cameras. Take two. He had very strong feelings for India because he had fought for the Indian independence. Take four. खाली छोड़ गए जो अभी तक भरी नहीं गई। रील फाइव फाइनल फोर ट्रैक स्टीरियो। रील फाइव फाइनल फोर ट्रैक स्टीरियो। फाइनल फोर ट्रैक स्टीरियो। फाइनल फोर ट्रैक स्टीरियो। फाइनल फोर ट्रैक स्टीरियो। 1 2 3 4। तो जिस तरह से एक अभिनेता तो अपने चेहरे से दिखाता है, एक सिनेमाटोग्राफर अपने दृष्टि से, कैमरे से उसको देखने का प्रयास करता है, उसी तरह से जो है एक साउंड डिज़ाइनर साउंड की कितनी क्वालिटी हो सकती, क्या हो सकती है। तो ये मैं आखिरी में बोलने वाला था लेकिन मैं बीच में ही बोल देता हूँ कि ये देखने के बाद रोक नहीं पा रहा हूँ। वैसे तो देखिए, आप नागाबंडा सर और
सुभाष साहू सर आप हमारे अतिथि हैं, लेकिन ये भारतीय चित्र साधना में ना एक परंपरा है कि अतिथि जब पहली बार आता है तब तक अतिथि होता है, उसके बाद वो परिवार का सदस्य होता है। और आप तो सर जी सर कुछ कह रहे थे आपने भी सर आपके भी इतने अनुभव है, दशकों का अभिनय है। जब मैंने आया था इंडस्ट्री में तो मैं नागाबंडे सर का नाम सुनता था, सुभाष साहू जी को मैं 20 वर्षों से देख रहा हूँ, मैं जब नया नया था तब से मैं देख रहा हूँ आपको। तो सर क्या है जो लोग यहाँ से FTI नहीं जा पाएंगे या जो उनके पास शायद वो साधन नहीं है, तो भारतीय चित्र साधना वर्कशॉप करने वाली विभिन्न विषयों पे, तो चूंकि अब आप भारतीय चित्र साधना के परिवार के सदस्य हैं आप दोनों, तो मैं जो है अब आप लोगों से ये आज जो है वादा लेना चाहता हूँ कि वर्कशॉप में आप हमारे स्टूडेंट्स का मार्गदर्शन करेंगे। सर डेफिनेटली मैंने बाहर के इंटरव्यू में बोला था, मैं पुणे फिल्म शूट का गवर्निंग काउंसिल में रह चुका हूँ, उसका फिल्म सोसाइटी में रह चुका हूँ, मैं इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी का गवर्निंग काउंसिल उनका सिलेबस भी लिखा हूँ, मैं आई एम ऑलवेज ट्राई एवरी ईयर फॉर 12 to 15 days, मैं जो जिंदगी में गैदर किया हूँ वो किसके लिए किसको देके जाऊँ, आई ऑलवेज ट्राई वट एवर गैदर इन्फॉर्मेशन इन माई रिसर्च इन 30 years, तो वो पढ़ा के स्टूडेंट को दे के जाऊँ। आई एम नॉट, कभी बहुत सारे लोग होते हैं उनको जेलिसी फील होता है, उनका इन्फेटी कम्प्लेक्स रहता है कि अरे मैं जो रिसर्च करके 30 साल में कमाया हूँ मैं आज 30 सेकेंड में क्यों दे दूँ दूसरे, लेकिन आपके बाद कौन आपका जो गंदा घर है उसको कौन लेके जाएगा। सो आई ऑलवेज ट्राई 12 to 15 days, इट इज इमटेरियल। आपका FTI बुला है, SRFTI, इवन इफ गांव में कोई फिल्म स्कूल है अगर वो पहले बुलाए, आई गो एंड टीच। सो दैट इज माई क्राइटेरिया। अभी मंगेश देसाई के बाद आई वॉज सो फॉर्चुनेट, मैं कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में एक लेक्चर दिया था एंड ये मंगेश देसाई मुझे स्विट्जरलैंड कैलिफोर्निया काफ़ी फेस्टिवल में, एंड दिस पर्टिकुलर फिल्म बिकेम द पार्ट करिकुलम ऑफ ईच मीडिया स्कूल एंड फिल्म स्कूल। तो ये अभी तक कोई OTT प्लेटफॉर्म में आया नहीं है, बट हर कोई मुझे अमेरिका से लंदन से हर फिल्म में, बिकॉज ये जो है इंडियन कल्चर इंडियन ट्रेडिशन इंडियन सिस्टम इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के बारे में पूरा है, जिसके लिए हर कोई फिल्म स्कूल चाहता है ये फिल्म उनका करिकुलम में एक बार वो दिखा जाए दिखाए। सो मैं इंतज़ार कर रहा हूँ कि इसका पैसा किसी का लगा है, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि वो पैसा मैं उनको देने के बाद आई शुड कॉल ईच फिल्म स्कूल टू की। इसके साथ आर करता हूँ आकाश जी, काफ़ी जगह में मैं उड़ीसा जो गवर्नमेंट का एक फिल्म स्कूल है मैं वहाँ का भी अभी काफ़ी गवर्निंग काउंसिल में मैं मेंबर हूँ, अन्नपूर्णा नागार्जुन फिल्म स्कूल में मेंबर हूँ, गवर्निंग काउंसिल में हूँ, काफ़ी 500 फिल्म स्कूल में हूँ। सो मेरा हरदम ये रहा है, मैं रिक्वेस्ट करूँगा ये एंड यहाँ का जो कुलपति है मेरा सीनियर तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा एक एक्सचेंज प्रोग्राम आपका यूनिवर्सिटी क्यों नहीं रखता है FTI के अंदर। मैंने लास्ट टाइम उड़ीसा FTI का जो है वहाँ से मैंने बुलाया था लोग, वहाँ से जो प्रिंसिपल आए हम लोग एक्सचेंज किए, दे आर वेरी एक्सेप्टेबल। वो बोले कि आप 15 दिन का आपका एक एक्सचेंज प्रोग्राम रखिए, यहाँ का जो स्टूडेंट है फिल्म का दे कैन गो देयर दे कैन स्टे देयर, वो बोलेंगे वो पढ़ाएंगे आपका 15 दिन में, वहाँ का एटमोसफियर में आप कुछ गेन करके आएंगे लाइफ आपका। पर्टिकुलर आई एम टॉकिंग अबाउट द थर्ड ईयर, जो कि पहले अगर देखेंगे NST में यही करिकुलम होता था, दो वो लोग ड्रामा में पढ़ते थे उनका एक एक्सचेंज प्रोग्राम 3 साल का होना 3 महीने का होता था, वो लोग आके वहाँ थिएटर पढ़ते थे लेकिन फिल्म में कैसे उसको मोल्ड किया जाए, वो लोग आके पुणे फिल्म शूट में 3 महीने का लाइक नसीरुद्दीन शाह ओमपुरी वो लोग करते थे। मुझे लग रहा है आप अगर मेरे सहायता लेंगे, इवन इफ आपका कुलपति ही इज ऑल्सो वाइस चांसलर ऑल्सो वेरी कनेक्टेड टू FTI है, मुझे लग रहा है कि उनके जरिए में अगर नहीं हो रहा है तो मुझे भी बोल सकते हैं, आप जाके बात कीजिए, मुझे लग रहा है कि एक्सचेंज प्रोग्राम कीजिए 12 से 15 दिन आपका फाइनल ईयर स्टूडेंट दे कैन गो स्टे देयर फॉर 10 to 15 days एंड डेफिनेटली उनका लाइफ में बिफोर दे लीव फ्रॉम द कैंपस दे विल गेन समथिंग एंड एक फाइनल लेके जाए। थैंक यू सर, थैंक यू वेरी मच। आप तो सर आप दोनों से ये वादा रहा कि ये तो यूनिवर्सिटी तो करेगी करेगी, भारतीय चित्र साधना भी वर्कशॉप्स करती है, आप लोग जिनको भी वर्कशॉप करना हो इस तरह का वो आप लोग यहाँ पे थोड़ा भारतीय चित्र साधना का वेबसाइट हमारे ऐप्स है वो डाउनलोड कर लीजिए, उसमें वर्कशॉप्स की जानकारी होगी, क्योंकि क्या है 1 घंटे में तो इतना कुछ सुनना है,
इतना कुछ जानना है, आप लोगों के मन में बहुत प्रश्न है, मेरे मन में प्रश्न है, वो तो नहीं मिल रहा है, लेकिन सर आप लोगों को हम चाहेंगे वर्कशॉप में आए और हमारे जो बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं जो सीखना चाहते हैं, उनका मार्गदर्शन करें। तो मैं, समय हमारे पास बहुत कम है, अगर आप में से प्रश्न तो बहुत होंगे, लेकिन जो भी अगर कोई प्रश्न पूछना चाहे, कुछ एक प्रश्न हम जरूर लेना चाहेंगे। तो जी जी सर, पर्टिकुलर सीन के लिए जब आप साउंड डिजाइन, इसके ऊपर आऊंगा। देखिए, जब से पिछले 15-20 साल से, पहले तो देखिए, पहले सिनेमा को दो कैटेगरी में डिवाइड करते थे, पहले कमर्शियल सिनेमा बोलते थे और पार्लर सिनेमा बोलते थे। पार्लर सिनेमा में आपका श्याम बेनेगल, गोविंद निहलानी जो भी बोलते थे, जो कि ज़्यादा लोग थिएटर रिलीज नहीं हो पाता था, ज़्यादा लोग देख नहीं पाते थे, आर्ट सिनेमा बोलते थे एंड कमर्शियल वायबिलिटी भी नहीं था। उसके बाद जब से ये मल्टीप्लेक्स आया, वो उसका जो टर्मिनोलॉजी चेंज हो गया, दैट पार्लर सिनेमा बिकेम द सिनेमैटिक फिल्म। सिनेमैटिक इन द सेंस वो जा रहा है खा रहा है वैसे टाइप का नहीं होगा, जहाँ एक सोसाइटी के ऊपर रिलेवेंटली वो लोग ऐड किए एंड उसको एक जैसे कि ऐसे देखे कि हर कोई वो फिल्म को देख सके। तो ये जो आप साउंड डिजाइन का बात किए, पहले आजकल जो शुरू हुआ है उसमें ईच एचओडी प्री स्टेज से, जब राइटिंग के बाद जब शुरू हो रहा है तब से हम लोग इन्वॉल्व होते हैं, आपका प्री प्रोडक्शन से पूरा इन्वॉल्व होते हैं, हम स्क्रिप्ट पढ़ते हैं, स्क्रिप्ट के साथ डायरेक्टर राइटर टेक द फीडबैक कि कहाँ कहाँ क्या क्या है, कहाँ एनहांस कर सकते हैं, अगर आपके पास है तो कोई भी उसमें दे सकता है, बट एंड ऑफ द डे डायरेक्टर इज द फाइनल अथॉरिटी हु टेक द, ऐसा नहीं है कि आप दे दिए तो वो हो जाएगा, बट हाँ डेफिनेटली ओपन नाउ। उस टाइम में यू मार्क कैसे होना चाहिए, क्या होना चाहिए, तब से जब फिल्म बन जाती है उसके बाद टू थ्री वैरायटी का होता है साउंड। एक होता है कि हम यहाँ थिएटर में बैठे हैं, विजुअल ओनली यही विजुअल दिखा सकता है, लेकिन इसका सराउंड कहाँ अवस्थित है, मैं अगर शिप का अंदर बैठा हूँ कि किसी का घर के अंदर बैठा हूँ, इसका जियोग्राफी ओनली साउंड कैन एस्टैब्लिश, नो नथिंग कैन एस्टैब्लिश। मैं अगर घर के अंदर बैठा हूँ, मैं सीसोर का समुद्र दे दिया, लेकिन समुद्र के अंदर घर है, बट विजुअली कैन देख, आप बाहर देख नहीं रहे। तो दो तीन तरीका का अभी हो गया है साउंड डिजाइन, जो कि ज्यादा अभी देखेंगे। एक होता है साइकोलॉजिकल साउंड डिजाइन, फिलोसॉफिकल साउंड डिजाइन। सपोज मैं यहां बैठा हूं, सर बात कर रहे हैं, मैं बैठा हूं, आप लोग कुछ कर रहे हैं, लेकिन मेरा मन है बॉम्बे में, अरे मेरा वो जो फिल्म था मैं, लेकिन फिजिकली आई एम हियर, मेंटली आई एम नॉट हियर, आई एम इन बॉम्बे। अभी अगर मेरे पे कैमरा है, सर बोल रहे हैं, मैं क्या कर रहा हूं, माइंड में मेरा बॉम्बे में क्या हो रहा है वो दिमाग में आ रहा है, बट सर का वॉइस आ रहा है स्लोली, मेरा माइंड में क्या चल रहा है स्लोली स्लोली मैं सुन रहा था स्लोली, हाउ आई गेट इन टू माई साइकोलॉजिकल ट्रामा और साइकोलॉजिकल वेयर आई एम, दैट ओनली विजुअल नहीं ऑडियो कैन गिव यू। एक ये है, सपोज समटाइम्स आप बाहर आप झगड़ा करके आते हैं, एक कमरे में जाते हैं, सडनली यू बैश इन द फैमिली, जो कि उनका कुछ फल्ट नहीं है, आप गए वो कुछ माइनर बोल दिए, आप चिलम चिल गए, हाउ द आउटर वर्ल्ड आपको इतना इम्पैक्ट पकाया है घर के अंदर जाने के बाद, छोटे छोटे चीजें नोशंस, जो कि हर दिन आप वही चीजें होता है, बट आज चेंज हो गया, मैं भी वहां एनहांस करते, सपोज मैं यहाँ बैठा हूँ कि घर पे बैठा हूँ, एक फैन पीछे चल रहा है, मैं पूरा ई स्मॉल साउंड बिकम हैवी फॉर मी, मैं साउंड को क्या करूंगा, फैन को एक बढ़ाऊंगा, ची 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 ची, ये सडनली इट इज वेरी डिस्टर्बेंस, आपका साइकिक जो मन के अंदर है वो आपको वो साउंड को ऐसे पीक में लेके जाएगा, वेयर यू कैन गो इनसाइड द माइंड ऑफ दैट पर्टिकुलर कैरेक्टर। देयर सो मेनी थिंग्स, मे बी इट इज ऑलमोस्ट लाइक ए क्लास ऑफ ए पर्टिकुलर, जो वर्कशॉप होता है उसमें ये सब चीजें होता है। तो आजकल सो थैंकफुल टू न्यू जनरेशन सिनेमा, न्यू जनरेशन डायरेक्टर, दे आर गिविंग दैट स्कोप, दे आर राइटिंग इन दैट वे। सो मोस्ट ऑफ माई फिल्म, लेटेस्ट फिल्म आप देखेंगे, एटलीस्ट इन द फिल्म, आपको जरूरी नहीं है कि पूरे फिल्म में हर जगह में करेंगे तो वो मोनोटोनी हो जाएगा। इफ यू कैन क्रिएट दैट इम्पैक्ट फॉर टू टू थ्री सीन्स, टू टू थ्री प्लेस, दैट गिव, इवन इफ अगर आप एनएसटेन देखेंगे, जब अनुष्का शर्मा खींच के लेके जा रही है रॉड, दैट इज सो पावरफुल, दैट इज सो इम्पैक्टफुल, वही साउंड आपको कैरी करेंगे जब आप थिएटर से बाहर निकलेंगे, दैट कम्स ओनली ट्वाइस, बट जब बाहर निकलेंगे
वो आपका साउंड वो कानों में गूंजेगा. सो दीज आर द साउंड डिजाइन नाउ डेज. एटलीस्ट द डायरेक्टर्स आर राइटिंग वेयर यू गेट ए चांस टू ऑब्जर्व. ऐसे नहीं कि कौन सा साउंड यू हैव टू क्रिएट. ई साउंड इज क्रिएटेड बाय ए नंबर ऑफ एडिशन ऑफ सो मेनी सबट्रैक्ट्स. तो ये है, हम लोग ऐसे करके डिफरेंट साउंड को हम लोग उसको रिसर्च करते हैं, कैसे करते हैं, उसका ऑथेंटिकेशन होना चाहिए. ऑल्सो आपको रियलिटी से बाहर जाना नहीं चाहिए. जो ऑडियंस देख रहे हैं उनको लगना चाहिए दिस पर्टिकुलर साउंड ऑल्सो पार्ट ऑफ दिस सीन. ऐसे नहीं होना चाहिए विजुअल एक्टर अब जा रहे हैं आपको एक्स्ट्रा कलाकारी करने के लिए, देन सिनेमा इज अ फेल, योर साउंड डिजाइन इज अ फेलियर. थैंक यू सर, थैंक यू. मुझे लगता है काफ़ी कुछ क्लियर हुआ होगा आप लोगों के मन में. अच्छा, बहुत सारे लोग होंगे जिनको एक्टर बनना होगा, हीरो हीरोइन डायरेक्टर भी बनना होगा, तो नागा भरना चाहिए है यहाँ पे. कुछ टिप्स चाहिए तो आप हाथ उठा सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं. जी पीछे पीछे. हाँ जी, आप किसने हाथ उठाया? हाय सर, माय नेम इज सारा आजम एंड आई एम फ्रॉम एलएन सिटी यूनिवर्सिटी. आई हैव अ क्वेश्चन from Nagavarna sir, that so you have done numerous number of films in the regional cinema as well as some in mainstream cinema, but still the mass audience is not that attracted towards the regional cinema. I want to ask you that what do you see as a future of regional cinema in the masses? It's really great. My regional cinema is packed houses. My films especially ran for 2 years. I don't feel that regional cinema doesn't have a future. It has got a future. Bharatiya cinema depends upon all language cinemas because of its diversity. I enjoy when I see a Odissi film, and also enjoy when I see a Punjabi film. So regional cinema has got its own strength, and that's how the national cinema is seen now. That diversification, that culture, even today it is very vibrant. I can use it always. You have to identify your regionality with that, whatever culture, whatever art you are going to promote. When once you identify, it will become global automatically. It will not be sitting there in just Karnataka. It will be roaming around all over the world. That's what my films did. And I'm very confident that regional cinema is the heart and soul of Indian cinema. मैं इसमें एक लाइन और ऐड करना चाहूंगा. सर ने जैसे कहा ना रीजनल सिनेमा के बारे में आप जानना चाहते हैं, तो आप में से बहुत सारे लोगों ने स्वदेश देखी होगी. वो स्वदेश जो है वो सर की कन्नड़ फिल्म से इंस्पायर्ड होकर बनी है. और आज तो आप लोग फिल्म देख रहे हैं, आज आप देखिए ना बाहुबली, KGF, पुष्पा, ये तो कमर्शियल फिल्म है, ये तो हिंदी सिनेमा से अधिक व्यवसाय कर रही है. इसी के ऊपर मैं और एक बार बताना चाहता हूँ. देखिए आप जो बोल रहे हैं मुझे लग रहा है कि आपको आपका जो सर्कल है आपको थोड़ा सा एक अच्छा सर्कल जो स्टूडेंट है मुझे लग रहा है करना पड़ेगा. आप अगर देखेंगे जब से OTT शुरू हुआ है कोरोना में, ईच आप देखिए कहीं भी कोने कोने में जाइए, मलयाली सिनेमा बिकेम द सुपरस्टार ऑफ द थिंग. मलयाली इज ए रीजनल सिनेमा. आप देखिए इन कोरोना टाइम, दो मैं पहले देखा नहीं था, आई मस्ट हैव सीन नियर अबाउट 25 फिल्म्स. मैं किसी को पूछता हूं दे आर रिकमेंडिंग ओनली मलयाली सिनेमा. तो मुझे लग रहा है कि आप आज देखिए कनेक्ट करवाइए लोगों से. आप ऑटोमेटिकली जब जाके गूगल में टाइप करेंगे व्हिच आर द हिट फिल्म कंटेंट ओरिएंटेड फिल्म इन OTT, थैंक्स टू OTT वी हैव नेटफ्लिक्स अमेजन व्हिच एक्चुअली पूरा दुनिया को जोड़ दिया है हमें. अभी कंटेंट इज द हीरो. मैंने अभी आप देखिए स्टार तो एक होता है फर्स्ट ओपनिंग के लिए, बट आप देखिए लास्ट ईयर एक फिल्म बना, वो वेब सीरीज आया था जमतारा. देखिए नेटफ्लिक्स में इज ए स्मॉल फिल्म सडनली बिकेम ओवरनाइट हिट एंड द डायरेक्टर ओवरनाइट गॉट ईच प्रोडक्शन हाउस दे आर कॉलिंग हिम टू डायरेक्ट. तो मुझे लग रहा है कि अभी कंटेंट अगर आपके पास है, यू हैव एन नंबर ऑफ प्लेटफॉर्म टू शोकेस योर फिल्म. एंड मुझे तो लग रहा है कि हमें आज दुनिया बदल गया है, लोग हिंदी फिल्म से ज्यादा रीजनल फिल्म देखना शुरू कर दिए. I got a question for all of you, especially the students who are sitting there. All of you wanted to become actors only in cinema? No, that is what
I wanted to hear. Please make it a little louder than that. No! No! Because cinema is a teamwork. Just with an actor, can you make a film? Without a backstage behind him, you cannot make a production. Whether it is theater or cinema, it is a teamwork. Just name any of the art which is not being used in cinema. Just name any one art which is not being used in cinema. Please, I will give you 100 rupees. I will make it 500 now. No. Each and every art form, it is embedded, integrated with cinema. So unless and otherwise your crafts, your skills are really workable, really srujanatmak, creative, you will not reach. So you have to take each and every part of filmmaking as your part. You have to learn each and every thing. That's how. I learn direction. No, I will just sit there and I'll say action cut. No, you can't do that. Unless you know the camera, unless you know the sound, unless you know how to edit, unless you know how to get a costume, unless you know how to, that actor has to deliver his dialogue. Each and everything, art department, sound department, everywhere, you must have your eyes and ears open. That's why I always say, it is, film is not made, it happens. It happens because of the teamwork which is there. सर मेरा सवाल सुभाष सर से है. नमस्कार सर, मेरा नाम गौरव दुबे है, मैं एलन सिटी यूनिवर्सिटी में पढ़ता हूँ. मैं एक वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी हूँ और इसमें इसलिए मेरी रुचि रहती है साउंड को लेकर. तो एक चीज़ मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ सर कि क्योंकि इसमें शोले का भी जिक्र हुआ, तो शोले का जहाँ तक हम देखें कि एक रूम के अंदर कई साउंड्स बनाए गए, घोड़े के चलने की आवाज़, रेत और ये तमाम चीज़ें, तो आप किस चीज़ को ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि ओरिजिनल में बाहर जाके जो चीज़ एनवायरनमेंट में शूट कर रहे हैं वहाँ पे साउंड रिकॉर्ड करें, या एक इंडोर रूम के अंदर, और किन इक्विपमेंट्स का आप ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं रिकॉर्ड करने में? देखिए साउंड जो होता है ना, साउंड आपका साउंड के अंदर देयर इज अ सेगमेंट्स. आपका सेगमेंट जो है, एक तो साउंड डिजाइनर में हूँ, जैसे कि सिनेमाटोग्राफर या डायरेक्टर ऑफ फोटोग्राफी बोलते हैं, ही इज द बेसिकली ऑल इन वन. उन्हीं के अंदर में अलग अलग डिपार्टमेंट आता है, फोकस पुलर आते हैं, DI आता है, उसी हिसाब से साउंड के अंदर, डिजाइनर के अंदर अलग अलग सेगमेंट आता है. क्या है कि एक होता है सिंग साउंड करूंगा या डबिंग करूंगा. सिंग साउंड करूंगा तो डबिंग की जरूरत नहीं है, और सिंग साउंड में कुछ परफॉर्मेंस मुझे बढ़ाना है, कुछ खराब है तो फिर डबिंग करूंगा. तो ये सब चीज़ें एक सेक्शन हो गया. सेकेंड सेक्शन हो गया कि साउंड डिजाइन, जो सर पूछे थे कि कैसे, हाउ आई एम टू क्रिएट द सीन, होल फिल्म का एक एक सीन क्रिएट करने के लिए अगर यही देखेंगे, इसी सीन का अगर मैं सीन क्रिएट करूं, आई नीड टू आर नियर अबाउट 60-70 ट्रैक्स. ये कुर्सी हिल रहा है, कोई बात कर रहा है, वो मोमेंट हो रहा है, यहाँ एक साउंड आ रहा है, एसी का ये चल रहा है, देयर सो मेनी थिंग्स इज हैपनिंग विद इन दिस, आपको माइन्यूटली ऑब्जर्व करना पड़ता है. तो वो एक सेक्शन है. उसके बाद फॉली होता है. व्हेन वी शूट, उस टाइम में क्या होता है ना, अगर सिंग साउंड होता है, हम लोग ज़्यादा वैल्यू देते हैं डायलॉग कैप्चर करने के लिए. उसमें बहुत सारी चीज़ें होता है, जो सपोज मैं गुस्सा हूँ, मैं डायलॉग बोलते बोलते मैं कुछ चीज़ें उठाया, लेकिन उस टाइम में उसको मुझे वो जो एलिमेंट, जो विजुअल एलिमेंट है जो डायरेक्टर दिए हैं, वो एलिमेंट को मेरा माइंड सेट के हिसाब से उसको यूज करूँगा. मैं सॉफ्ट उठाऊँगा या गुस्सा हूँ तो ऐसे उठाऊँगा, कैसे उठाऊँगा, तो वो जो है वो उसी लोकेशन में आई कैन क्रिएट. उस टाइम में मैंने क्या करूँगा ना, रिक्रिएट करूँगा, जिसको बोलते हैं फॉली. फॉली एक ऐसा हॉलीवुड सरनेम है. फॉली करके एक हॉलीवुड में द पीपल हु स्टार्टेड द फॉली इन फिल्म, जैसे कि मैं साहू हूँ. सो मैंने शुरू किया, अगर मैं ये शुरू करता तो ये साहू हो जाता. तो वो फॉली जो है, फॉली इज द सरनेम बाय समबडी हु स्टार्टेड द सिंक फॉली. सो इसीलिए तब से हम फॉली बोले. आप जब बसंती टांगा लेके जा रही है, आप वहाँ रिकॉर्ड नहीं कर सकते हैं क्योंकि कैमरा है, कैमरे के अंदर बूम आएगा. तो क्या करते हैं ना, वो टांगा को क्रिएट करने के लिए घोड़े का तो आप
अर्निंग फनिंग आप बाहर ये कर देंगे, उसका दूसरा जो चीज़ें हैं, आप थिएटर के अंदर फॉली का स्टूडियो आजकल हो गया है, पहले भी था, हम लोग पूरा उसके लिए सामान मंगाते हैं, सामान भी होता है, हम लोग उसको क्रिएट करते हैं। मंगेश देसाई, मैं आकाश जी को रिक्वेस्ट करूंगा, कभी अगर मुझे बुलाया जाए मैं मंगेश देसाई आपका इन्वेस्टमेंट में दिखाना चाहूंगा, उसके ऊपर डिस्कशन करना चाहूंगा। इट्स ए 2 आवर्स फिल्म एंड मुझे मालूम है एंड इट विल हेल्प यू टू आपकी दिमाग में काफ़ी सारी चीज़ें आपको क्लियर करेगा। तो ये फॉली जो है आपको अगेन ईच इंसिडेंट, मैं चल रहा हूँ फुटस्टेप्स, मैं उठा रहा हूँ, मेरा रसल है, सब कुछ ये सब रिक्रिएट होता है अगेन 30-40 ट्रैक में, फिर उसको एडिट करके क्या रखना है क्या रखना नहीं है। मैं यहाँ बैठा हूँ, जैसे डायलॉग अगर मैं डबिंग करूँगा, ये रूम में कितना रिफ्लेक्शन है, वो डायलॉग में जैसे देता हूँ मैं वो फॉली में वही रिफ्लेक्शन क्रिएट करता हूँ, नहीं तो क्या है कि वो हार होगा, आपको नेचुरल नहीं लगेगा कि मैं रूम में बैठा हूँ। तो वह सब चीज़ें पूरा क्रिएट होता है, फिर रीमिक्सिंग में जाता है, फिर बैकग्राउंड आता है, फिर गाना आता है, सब मिला के फाइनली मिक्स में जाके एक साउंड ट्रैक बनता है। नहीं अभी समय की थोड़ी सी हमें दिक्कत है, एक एडिशन टू दिस, नो इट्स लाइक जस्ट लाइक दैट, वन हु नोस यस्टरडे ही विल क्रिएट टुमारो, दैट इज व्हाट वी हैव टू, इफ यू सी द एवोल्यूशन ऑफ सिनेमा एंड इफ यू अंडरस्टैंड द इंडियन सिनेमास the prehistory, what it has gone through, then you will realize what exactly is happening today. Today you are sitting in the digital era and everything is available on the computer. You can just pick up any sound, anything like that. Earlier it was not like that. Everything has to be created. I have seen in Gemini studio in South, I was working as an assistant to a sound engineer for about 1 year. And he has to ask us, the coconut, upar ka kya hota hai, karot. Coconut nariyal. Use that and make the horse running steps. Tak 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 tak. I used to use that. Tak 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 tak. I used to do that. So that's how it started. It was created. All this creative ability that has now come to you like a technology. You just say that yes, I want horse steps. You punch one thing and it will get it. But the earlier thing, it is not like that. Sound evolved in that way from the tube track, picture and soundtrack. There was only one soundtrack. And once it was recorded, it was, if you make a mistake, the mistake will be permanent. But today, you can go on making so many other alternatives. That's why, please, evolution of cinema, just go through that. Then you will analyze and you will use that perspective in your futures in making or anything which is advisable to you. और जिनके भी प्रश्न है सर, साहू सर और राघवर्णा सर परिसर में रहने वाले हैं, आप लोग बीच बीच में मिलके भी इनसे पूछ सकते हैं, और मुझे लगता है थोड़ी सी तो भूख रहनी चाहिए, उससे और स्वाद बना रहता है, तो आगे भी हम तो ये चाहेंगे कि हम तो बिल्कुल मिलेंगे, इन्होंने वादा कर लिया है और हम तो जो कमिट कर लिए है उसके बाद हम आपकी भी नहीं सुनेंगे, तो बिल्कुल हम तो मुझे लगता है कि इसी के साथ आज का सत्र हम समाप्त करते हैं ये, और अगले दिन हम तैयारी करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत।